हाय एवरीवन, मेरा नाम नेहा है और आज मैं आपके साथ केक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही हेल्दी केक है, ग्लूटेन फ्री और शुगर फ्री केक है। सो अगर आप बहुत ही हेल्थ कॉन्शियस है, वेट लॉस जर्नी पे हैं, सो आप अपने लिए या अपने पार्टनर को सरप्राइज कर सकते हैं वेट लॉस केक। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो और रेसिपी केक की अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बताइए मुझे आपको ये वीडियो कैसी लगी। आपको इस रेसिपी में सिर्फ दो ही चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आपको सिर्फ 4 से 5 चम्मच मिल्क की ज़रूरत पड़ेगी। आपको एक छोटे से गिलास में मिल्क लेना है। फिर उसके बाद आपको वे प्रोटीन लेना है। अगर आपके पास आपके घर में प्रोटीन पाउडर, उसके आपको 2 स्कूप चाहिए, आपको वो लेने। आपको एक माइक्रोवेव बाउल लेना है। बाउल के ऊपर आपको हाफ चम्मच ऑयल से कोटिंग कर देनी है, हल्की हल्की हाफ चम्मच ऑयल से। फिर उसके अंदर 2 स्कूप वे प्रोटीन और फिर 4 से 5 चम्मच आप दूध से मिक्स कर लिए बैटर की तरह। आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने किया हुआ बैटर जैसे मिक्स किया हुआ है, बैटर की तरह आपने उसे मिक्स कर देना है वे प्रोटीन और दूध को। और फिर आपने इसको माइक्रोवेव में रखना है। माइक्रोवेव में आपने इसको 1 मिनट तक रखना है। और जब आप 1 मिनट तक रख लेंगे, 1 मिनट के बाद आप प्लेट में सर्व कर सकते हैं और आप देखेंगे आपकी ब्यूटीफुल केक रेडी है। तो आप अपने पार्टनर को सरप्राइज कर सकते हैं ऊपर कैंडल लगा के। या आप बहुत ही हेल्थ कॉन्शियस है, वेट लॉस जर्नी पे, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। सो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच फॉर योर ऑल लव एंड सपोर्ट।